इतने परेशान हाल निकले कि जब हमारी बिल्कुल गर्दन तक पानी आ गया ना, तो हम अपने बच्चों को इस तरह से हाथों में ऊपर यूं उठा के और सामने वालों के घर में पनाह लिया। हमने रात को छत पे बैठ के गुजारी है पूरी रात। उसके अंदर शायद हमें बाथरूम है जो तेरे घर से पानी निकला था। یازده نفر فامیل عزیز دادیم. یک تاش زخمی است، دیگراش مرده دیگه. فعلا تو تام ناپالید است، میرم میپالیم تا بیافت.